हेलो एवरीवन, अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? वेलकम बैक टू अनदर वीडियो। उम्मीद है आप लोग बिल्कुल ठीक होंगे। तो यहाँ जी बिना के लिए मैं ज़बरदस्त सी रेसिपी बनाने लगी। यहाँ पे मैंने एक एग, एक बनाना और एक ब्रेड का स्लाइस ले लिया है और साथ ही थोड़ा सा मैंने दूध ले लिया है, तकरीबन 2 to 3 टेबलस्पून दूध होगा। और यहाँ पे जी काली मिर्च मैंने ले लिया, ये नेशनल का मैंने लिया है। वैसे आप लोग घर पे भी वो जो पीस के बनाते हैं ना वो बना सकते हैं। वैसे मैं वो मोस्टली वही यूज़ करती हूँ, ये पाउडर कम ही यूज़ करती हूँ। तो चलिए जी रेसिपी स्टार्ट करते हैं। अच्छा, जैसे जैसे मिन्हा बड़ी होती जा रही है ना तो बहुत चूज़ी भी होती जा रही है। तो मेरी यही कोशिश होती है कि मैं इसको डेली डिफरेंट ब्रेकफास्ट दूँ ताकि ये खाने के साथ इंगेज रहे और ब्रेकफास्ट जो है वो अपना अच्छे तरीके से कर ले। यहाँ पे जी मैंने हाफ़ बनाना ले लिया है। आप लोग फुल भी ले सकते हैं, वो आप लोगों की अपनी मर्ज़ी है, बट हाफ़ बच्चों के लिए बहुत है। तो हाफ़ बनाना लेके इसको अच्छे तरीके से मैश कर लूँगी कि कोई भी एक पीस बाकी ना रहे और मिन्हा जो है ना वो इजीली खा ले। क्योंकि कुछ बच्चे होते हैं वो इजीली हर चीज़ खा लेते हैं, बट कुछ बच्चे बहुत तंग करते हैं और मिन्हा भी ऐसी ही है, वो बहुत तंग करती है खाने में। मतलब कोई चीज़ उसको नहीं अच्छी लगेगी तो मैं उसको जैसे मर्ज़ी दे दूँ वो नहीं खाएगी। इसलिए इसमें कोई परेशानी की बात नहीं। आप लोग डिफरेंट चीज़ें ट्राई किया करें तो बच्चे इजीली खा लेते हैं। तो यहाँ जी मैंने थोड़ा सा दूध ऐड किया है इसमें और एक एग शामिल कर दिया। यहाँ पे जो है वो मैंने मिल्क थोड़ा सा ऐड किया है, बाकी जो है वो मैं एंड में ऐड कर दूँगी। तो आप लोगों ने पहले ही 2 टेबलस्पून डाल देने हैं दूध के और एक एग शामिल करके इसको अच्छे तरीके से मिक्स कर लेना है। अच्छा, यहाँ पे जी ना तो मैंने साल्ट ऐड करूँगी और ना ही शुगर ऐड करूँगी, क्योंकि बनाना जो है वो ऑलरेडी मीठा होता है। वैसे तो आप लोग शुगर ऐड करें तो बच्चा खा लेता है, बट बनाना ऑलरेडी मीठा होता है तो ज़रूरत नहीं पड़ती इसमें ज़्यादा मीठा करने की। तो ये ऑप्शनल है, आप लोगों ने चीनी डालनी है या नमक डालना है वो आप लोगों की अपनी मर्ज़ी है। तो यहाँ पर जी बस मैंने ब्लैक पेपर थोड़ी सी डाली और यहाँ पर मिन्हा भी आ गई है क्योंकि इसको बहुत सख्त भूख लगी हुई थी। और ये रेसिपी जब मैंने बना ली और इसके बाद मिन्हा ने ज़रा सा भी इंतज़ार नहीं किया। बहुत ही मुश्किल से मैंने इसको मतलब फ्राई करने के लिए रखा। जब मैंने फ्राई करने के लिए रखा ना, पास खड़ी थी कि बस किसी तरह इसको खाना मिल जाए, क्योंकि आजकल जो है वो इसको मैं उठती जाती है ना तो ब्रेकफास्ट दे देती हूँ। तो इसको बहुत ऐसी आदत हो गई है कि उठते साथ इसको चाय मिल जाए और कुछ भी खाने के लिए इसको दे दो। तो फिर लास्ट फाइनल लुक तो मैं आप लोगों को नहीं दिखा सकी, बट आप लोगों ने इस तरह करके इसको फ्राई कर लेना है। तवे पे आप लोग इजीली फ्राई कर सकते हैं या फ्राई पैन में आप लोग फ्राई कर सकते हैं। मैंने यहाँ पे पिज़्ज़ा पैन पड़ा हुआ था तो उसी में फ्राई कर लिया और ये बहुत ही मज़े का बना था और मिन्हा ने बहुत इंजॉय करके खाया इसको। अच्छा, यहाँ पे जी मिन्हा के मैंने सारी हेयर एसेसरीज़ निकाल दी हैं, क्योंकि मिन्हा की कुछ जो हेयर पिन्स थी वो टूट चुकी थी। वो टूटी नहीं थी, बस जो इनकी गम थी ना वो उतर गई थी। इसके साथ से जो इनकी कार्टून्स ऊपर बने हुए थे, बनाना बना हुआ या कुछ भी ना बना हुआ, वो सारी चीज़ें उतर चुकी थी। तो मैंने कहा चलो इनको आज फ्री हूँ तो ये वाला काम सबसे पहले कर लूँ, क्योंकि अक्सर शूट पे जाना होता है, फिर हेयर पिन्स वगैरह ज़रूरत पड़ती हैं। तो यहाँ पे ये बाकी तो बिल्कुल ठीक थी और कुछ जो हैं उनके ज़्यादा उतरे थे। तो यहाँ पे मैंने सबसे पहले समत बॉन्ड मंगवाई कि समत बॉन्ड के साथ जोड़ती हूँ, इसके साथ ज़्यादा फिक्स अच्छे तरीके से हो जाएंगी। अच्छा, मोस्टली यही होता है जब मैं फ्री होती हूँ ना तो कोई ना कोई जो मेरा काम पेंडिंग होता है ना वही कर लेती हूँ। तो यहाँ पे अभी ये वाली हाफ़ मिन्हा की चीज़ें और हाफ़ जो हैं वो भी सारी सिलेक्ट करनी है। आज जो है इस बॉक्स वाली चीज़ें करती हूँ तो फिर नेक्स्ट टाइम अगली और करूँगी। तो सबसे पहले जो है वो मैं सारी हेयर पिन्स जो उतर चुकी हैं जिनके साथ के स्टिकर्स और ये मैंने एक बॉक्स में ही डाल के रखे थे वो सब समत बॉन्ड के साथ चिपका लेती हूँ कि अच्छे तरीके से चिपक जाएं। अच्छा, तो आप लोगों में से जिसने मिन्हा का इंस्टाग्राम पे मिन्हा को फॉलो नहीं किया तो सबसे पहले जाके मिन्हा को फॉलो कर ले, क्योंकि डेली अपडेट्स वहाँ पे ही आती हैं। मैं आपको हर व्लॉग में बताती हूँ, वहाँ पे ही मिन्हा की अपडेट्स आती हैं डेली की। और डेली जो मतलब जितना भी मैं शूट वगैरह करती हूँ वहीं पे पोस्ट वगैरह करती हूँ। तो वहाँ पे जाके आप लोग फॉलो कर लें ताकि आपको डेली की अपडेट्स मिलती रहें। और यहाँ पे भी यूट्यूब पे भी जिसने मुझे अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया ना तो सबसे पहले सब्सक्राइब कर दें मुझे। फिर ना यार बड़ा मज़ा आता है वीडियो बनाने का। वैसे भी अभी मतलब मैंने काफ़ी अरसे से वीडियोस नहीं बनाई, मैं कभी कभार डालती हूँ, बट फिर भी मुझे अच्छा रिस्पांस मिल रहा है यूट्यूब से। सब्सक्राइबर्स भी मेरे अच्छे जा रहे हैं और अच्छा रिस्पांस मिल रहा है, मेरे लिए तो अच्छा ही है। तो आहिस्ता आहिस्ता ऐसे ही चल जाएगा, क्योंकि मैं अगर डेली बनाऊँ तो फिर तो ऑब्वियसली जब आप कंसिस्टेंट रहते हो तो आप लोगों को अच्छा रिस्पांस भी मिलता है। बट मैं अभी कंसिस्टेंट तो नहीं हूँ, बट ये है कि मैं कभी कभार जो वीडियोस डालती हूँ उस पर भी मुझे अच्छा रिस्पांस मिल जाता है। बट मैं अब सोच रही हूँ, क्योंकि ये मेरा शौक़ है तो मेरा दिल करता है वीडियोस बनाने का, तो मैं कहती हूँ कि अब ना मैं बनाया करूँ, मज़ा आ रहा है। तो इंशाल्लाह आगे जितनी भी मतलब मैं वीडियोस रिकॉर्ड करूँगी मिन्हा की फूड जो मैं देती हूँ वो मैं आप लोगों के साथ शेयर करूँगी। अब ऐसा ऐसा मैंने काफ़ी मतलब शुरू तो किया है, आप लोग देखते होंगे, अब मैंने काफ़ी वीडियोस डालना शुरू की हुई हैं। बट ये है कि अब मैं कोशिश करूँगी कि डेली ही डालूँ और
ताकि आप लोग भी अपने बेबीज़ को दे सकें ईज़िली। जो न्यू मदर्स हैं उनका भी काम आ सकूँ मैं थोड़ी सी तो हेल्प हो ही जाएगी ना। अच्छा, ये सारे सॉफ्ट बैंड्स बना के मैंने इसमें रखे हैं और इसमें से जो है वो कुछ वॉश वाले हैं, ये सारे वॉश भी करने हैं। ये सी मैं फ़िलहाल मैं डाल के रख रही हूँ, बाकी फिर वॉश जब करने होंगे तो मैं इन सारों को निकाल के एक दफ़ा अच्छी तरीके से वॉश करके इनको रख दूँगी। और ये बिल्कुल ख़राब नहीं होते, इनकी क्वालिटी बहुत ही ज़बरदस्त है। और ये बाय मैंने कहाँ से किए हैं तो ये इंस्टाग्राम पर मैंशन है, तो आप लोग वहीं पर जाके देख लें कि कहाँ से बाय किए हैं, क्योंकि मोस्टली लोग फिर पूछते हैं कि ये कहाँ से बाय किया। अच्छा, तो ये सारी चीज़ें जो है वो इंस्टाग्राम पे मैंने ऑलरेडी मेंशन किए हैं जो मैंने बाय किए हैं। इनमें से कुछ गिफ्ट्स थे और कुछ मिन्हा की बहुत छोटे होते वक्त की चीज़ें हैं जो जब ये पैदा हुई थी तब गिफ्ट्स आए थे तब की। और ये जो बाकी ये ब्रेसलेट्स वगैरह है ना, ये इसकी खाला अभी पिन्स वगैरह और ब्रेसलेट्स और काफ़ी चीज़ें इसकी लेके आई थी। तो ये जितनी भी छोटी छोटी पिन्स और चीज़ें हैं ना वो मैं एक साइड पे कर दूंगी, और जितनी भी ये मिन्हा की पोनियाँ वगैरह हैं ये सारी एक साइड पे कर दूंगी, ताकि फिर मसला नहीं होता। क्योंकि जब भी अब ये डेली घर में अक्सर मैं इसको यूज़ करवाती हूँ तो फिर बहुत मसला होता है और फिर सारा मिस क्रिएट हो जाता है, मैं उठा ही नहीं सकती फिर चीज़ें इतना मुश्किल मुझे लगता है। तो फिर मैं इसकी एक ही जगह पे अब रखती हूँ चीज़ें, फैंसी चीज़ें एक जगह पे डाल देती हूँ, छोटी पिन्स एक साइड पे कर देती हूँ और जितनी भी पोनियाँ वगैरह हैं वो सारी एक साइड पे कर देती हूँ ताकि बिल्कुल भी मसला ना हो। अच्छा, बाकी जो टूटी हुई थी उनको तो मैंने समत बॉन्ड लगा के एक साइड पे करके रख दिया है, और वो तब तक जो है वो अच्छे तरीके से जुड़ जाएंगी। और ये जो स्ट्रॉज वाली पिन थी ये भी अभी मैं सोच रही हूँ किसी ड्रेस के साथ मिन्हा को पहनाऊँगी, क्योंकि अभी तक ये वियर नहीं करवाई। अच्छा, अभी मैंने जो है रिसेंट दराज से ना बड़ी अच्छी मिन्हा के लिए हेयर पोनी वो ऑर्डर किए हैं। बहुत ही मतलब मुझे था कि वो ज़्यादा सारी हों, क्योंकि यार डेली में ये यूज़ होती हैं और बच्चे इधर उधर कर देते हैं। मैं कहती हूँ जितनी भी हेयर एसेसरीज़ होती हैं ना वो कम होती हैं, बच्चों की बहुत ज़्यादा लड़कियों की ज़रूरत पड़ती है। लड़के ठीक होते हैं ना, कुछ भी नहीं लगाना पड़ता, बट शौक़ हो मुझे बहुत ज़्यादा शौक़ होता है मिन्हा की ना ये वाली भी चीज़ ले लूँ और ये वाली भी। वैसे पहले अपना शौक़ होता था, वो सब कहते होते थे कि नहीं जब बेटियां होती हैं ना तो फिर कोई भी हो, बेटा बेटी कुछ भी हो, तो फिर शौक़ उन पे चला जाता है, दिल करता है उनकी चीज़ें पूरी हो। तो मैं कहती थी ऐसे ही लोग कहते हैं अपना शौक़ क्यों बंदे का ऐसे होता है, बट नहीं ऐसा होता है। अपना शौक़ बंदे को बिल्कुल भी नहीं रहता कि मैं ये लूँ या वो लूँ, कुछ भी इतना ख़ास नहीं रहता, बट बच्चों का होता है कि मैं इसकी ये सब चीज़ें ले लूँ। अब मुझे इतनी शौक़ होती है कि मैं खुद जाके मिन्हा की स्पेशल चीज़ें लेती हूँ, ऑनलाइन ऑर्डर कर देती हूँ। रोज़ मेरा कोई ना कोई पार्सल आ रहा होता है और किसी दिन मुझे पता है मेरे घर वालों ने मुझे घर से निकाल देना है। अच्छा, मुझे तो मतलब बहुत अच्छा लगता है मिन्हा की चीज़ें मतलब सेलेक्ट करना और लेना। अच्छा, कोई ऑनलाइन अच्छी लगती है तो ऑनलाइन बाय कर लेती हूँ या कोई बाज़ार जाके स्पेशल लेती हूँ, बट बाज़ार में अब कोशिश करती हूँ कम ही जाऊँ, मुझसे नहीं जाया जाता, तो मैं इसलिए और ज़्यादा ऑनलाइन ही ऑर्डर करती हूँ। तो माशाल्लाह अब लोगों ने बहुत अच्छा ऑनलाइन काम स्टार्ट किया। तो यहाँ पे जी सारी चीज़ें मैंने मिन्हा की रख दी थी, और अब जो है मैं मिन्हा को बना के देने लगी हूँ फ़्राइज़। और फ़्राइज़ जो है वो आज मैं बड़े मज़े के तरीके से बनाने लगी हूँ, इस तरह बहुत ही मज़े के बनते हैं फ़्राइज़। और बट ये हुआ है ना यहाँ पे कि आलू जो था ना उसने मीठा दे दिया है, तीखा आलू होना तो उसकी बहुत ही ज़्यादा मज़े के बनते हैं। तो यहाँ पे सबसे पहले मैंने एक अंडा ले लिया, थोड़ा सा बेसन लिया, बीच में ब्लैक पेपर डाल लिया, थोड़ा सा नमक ऐड किया और इसको अच्छे तरीके से मिक्स कर दूँगी और इसको फ्राई करने के लिए रख दूँगी। और इनका टेस्ट बहुत मज़ेदार होता है। अगर आप सिर्फ इसमें बेसन और नमक थोड़ा सा ऐड करके भी बनाएं ना तो तब भी ये बहुत ही मज़े के बनते हैं, बच्चे बहुत मज़े शौक़ से खाते हैं। वैसे तो मिन्हा सिंपल भी खा लेती है, बट मैं इसको डिफरेंट तरीके से देती हूँ ना ताकि बस इसका दिल ना भरे किसी चीज़ से और इजीली खा ले, क्योंकि ये कोई चीज़ें होती हैं ना तो फिर इनको बनाने में मुश्किल नहीं होती। तो होप सो आप लोगों को आज की वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कमेंट कर दीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।